हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। गाइस, आज हम लोग लेके आए हैं आपके लिए जर्मन शेफर्ड पपीज़। बहुत ही ज़्यादा डिमांड आ रही थी जर्मन शेफर्ड पपीज़ चाहिए, जर्मन शेफर्ड पपीज़ चाहिए, तो लीजिए गाइस, आज आ गए हैं आपके लिए जर्मन शेफर्ड पपीज़। तो मैं आपको मदर की वीडियो दिखा देता हूँ, फादर की भी वीडियो दिखा देता हूँ। टू बी रियली ऑनेस्ट, मदर जो है उसके बाल हैं अच्छे हैं, ठीक है, मीडियम कोट से तो ऊपर ही मानी जाएगी। मैं उसको कोई बहुत लॉन्ग कोट नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ मीडियम कोट से तो ऊपर ही है वो। और जो फादर है वो आपका सिंगल कोट है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, गणेश डॉग वर्ल्ड पे जो सच है हम वही बोलेंगे, कोई भी 2 नंबर वाला काम नहीं है गणेश डॉग वर्ल्ड पे। तो जो फादर है वो नॉर्मल सिंगल कोट है, लेकिन अब फादर का एंगुलेशन देखिएगा, कितना प्यारा एंगुलेशन है, ठीक है, और उसकी हाइट भी बहुत अच्छी है। तो अभी 6 पपीज़ हैं, और पपीज़ आप किसी से भी पूछेंगे ज़्यादातर पपीज़ वैसे मदर पे ही जाते हैं। और देख के तो लग रहा है कि हाँ पपीज़ का कोट ठीक ठाक जाएगा, मदर तक जाएगा आराम से, है ना। तो अभी 6 पपीज़ हैं, 3 मेल हैं 3 फीमेल हैं। प्राइस की बात कर लेते हैं गाइस। प्राइस बहुत ही नॉर्मल है, जो कि आपको एक सिंगल कोट के लिए पे करना पड़ता है, वही प्राइस है, ठीक है। और प्राइस है हमारा, मेल का है 10,000, फीमेल का है 7,000। तो मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा प्राइस है गाइस, ये निगोशिएबल नहीं है, ये फिक्स है गाइस। तो प्लीज़ निगोशिएशन इसमें नहीं हो पाएगा, आई एम वेरी सॉरी। तो चलिए गाइस, मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ, आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए। गाइज़, आई होप आपने ये पपीज़ देखे और आप अपना मन बना चुके होंगे कि पपीज़ लेने हैं या नहीं लेने हैं। मेरे हिसाब से 10,000 मेल 7,000 फीमेल में बहुत ही ऑसम पपीज़ हैं। ये अवेलेबल हैं उत्तर प्रदेश में, सहारनपुर में। तो अगर आपको ये पपीज़ चाहिए तो आपको पहले 1,000 रुपीज़ एडवांस देना होगा, उसके बाद आप जाके पपी ले सकते हो। सहारनपुर में अगर आप हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप सहारनपुर में नहीं हो तो इनकी डिलीवरी जो है वो दिल्ली तक है, दिल्ली तक इनकी डिलीवरी हो जाएगी, बट उसमें आपको फुल पेमेंट प्लस 1,000 रुपीज़ एक्स्ट्रा देना होगा डिलीवरी चार्जेस। बट आपके पास डिलीवरी हो जाएगी, पपी आपके पास सेम पहुंचेगा, ये गणेश डॉग वर्ल्ड की गारंटी है। और कोई डिटेल चाहिए तो आप मुझसे बात कर सकते हो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे 9140933298।
तो गाइज़ आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिएगा। ऐसी ही और वीडियोस देखने के इच्छुक हूँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं आपके लिए ऐसी और वीडियोस लाता रहूँगा। तो इसी के साथ ये मेरी सेंट भूख रही है जो मैं लेके आया ना अभी बनारस से। तो इसी के साथ गाइज़ ये एपिसोड ख़त्म करते हैं। देखते रहिए आपका अपना फेवरेट चैनल गणेश टॉक वर्ल्ड।